हेलो दोस्तों, कैसन हो? वो देखो कबूतर उड़ रहा है। ये वीडियो ध्यान से देखिएगा, शेयर मत कीजिएगा क्योंकि 10 सवाल खड़ा होंगे। अंत तक देखिएगा, अच्छा ना लगे तो डिसलाइक कीजिए और उसके बाद अनसब्सक्राइब तो कर नहीं सकते क्योंकि आपने सब्सक्राइब किया नहीं है। तो पहले सब्सक्राइब कीजिए, फिर अगले वीडियो में अनसब्सक्राइब कर दीजिए। तो मजे लीजिए वीडियो। धन्यवाद, मिलते हैं आखिरी में। तुम कहाँ से आ गए बे ससुरा? ओ गजब लौंडा, क्या बात है। वाह क्या चाल है। तो कैसा लगा?